सोचो जरा, एक आदमी बिना किसी सुरक्षा के, बिना कपड़ों के सीधा मधुमक्खियों के छत्ते के बीच पहुंच गया। पहली नजर में लगेगा कि ये पागलपन है, लेकिन हकीकत कुछ और ही है। दरअसल ये कोई आम इंसान नहीं, बल्कि एक प्रोफेशनल बीकीपर है, यानी वो व्यक्ति जो सालों से मधुमक्खियों के साथ काम करता आ रहा है। उसका हर मूव, हर कदम इतना सटीक है कि सैकड़ों मधुमक्खियां उसके आसपास मंडराती हैं, लेकिन उसे डंक तक नहीं मारती, क्योंकि वो जानता है शहद निकालना सिर्फ हिम्मत नहीं, एक कला है, और उसके लिए ये तो बस बाएं हाथ का खेल है।